Mr. Naman, please pick up the phone. Mr. Naman, please pick up the phone. Mr. Naman, please pick up the phone. सो हेलो दोस्तों, मैं चैनल का होस्ट आपका दोस्त इसमाइल। तो दोस्तों मुझे कमेंट आया था नमन नाम का रिंगटोन बना दो, मैं आज नमन नाम का रिंगटोन लेके। अगर आपको इस रिंगटोन को डाउनलोड करना है तो लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में देख रखा है, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप चाहते हो इस तरीके से अपने नाम की रिंगटोन की वीडियो बनवाना तो इस वीडियो कमेंट से गाड़ो के बता देना अपना नाम, जेब का नाम या जिस भी नाम से आप रिंगटोन बनाना चाहते हो मुझे कमेंट से गाड़ो के बता देना। मैं आप सभी नाम की रिंगटोन यूट्यूब पर जल्द से बना के अपलोड करने की कोशिश करूँगा। अगर आप मेरे चैनल फर्स्ट टाइम है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। इससे क्या होगा जब भी आपके नाम की रिंगटोन बना अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन जाएगा, आप रिंगटोन को चला के डाउनलोड कर सकते होंगे। चलो दोस्तों मिलते हैं अगले साथ, हेलो अपना